बिहार के वैशाली से बेहद हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। मूवर एंड पैकर्स की ट्रक लॉरी और ट्रक में सैनिकों के सामान की आड़ में नशे की बड़ी खेप पुलिस के हाथ लगी है। दरअसल वैशाली पुलिस को मिली खुफिया जानकारी कि नशे की बड़ी खेप गुजरने वाली है। थानों को अलर्ट कर दिया गया। एनएच पर तलाशी शुरू कर दी गई। जंदाहा में पुलिस ने एक ट्रक लॉरी को रोका। ट्रक पर मूवर्स एंड पैकर्स के पैकिंग के सामान भरे हुए थे। ट्रक पर रखे सामान को देखकर यह अंदाजा लगाना बेहद मुश्किल था कि कुछ और भी इसके पीछे हो सकता है। बड़े बड़े बक्सों पर पीएसएफ लिखा हुआ था। पुलिस को शक हुआ, लेकिन सेना और सैनिकों के सामान को लेकर पुलिस थोड़ी हाथ खींच रही थी। देर रात मजिस्ट्रेट को बुलाया गया। बक्सों की तलाशी ली गई। बक्से खुले तो बक्सों में गांजे की पेटियां निकलने लगी। 15 बड़े बड़े बक्सों में और 2 कैरेट में गांजे भरे हुए मिले हैं। करीब 809 किलो बरामद गांजे की कीमत 8 करोड़ रुपए बताई जा रही है। ट्रक से बरामद कागजात और गिरफ्तार धंधेबाज से पूछताछ के बाद पुलिस ने बताया कि गांजे की ये बड़ी खेप अगरतला से बरेली जा रही थी। नशे की इस बड़ी खेप और तैयारियों को देखकर पुलिस ने क्या कहा, ये आप खुद सुनिए। मैम, क्या घटना है? घटना यही है कि हम लोग को गुप्त सूचना मिली हुई थी कि क्षेत्र में भारी मात्रा में गांजा लाया जा रहा है। इस सूचना पर सभी को डिस्प्ले किया गया था। सभी थाना को अलर्ट कहा गया था कि सभी लोग अलर्ट रहेंगे और चेकिंग बढ़ाएंगे। तो इसी चेकिंग के दौरान और सूचना के हिसाब से पता चला कि जंदाहा रोड में ये गाड़ी एंटर की है। इसी जानकारी पर जंदाहा थाना में जो वर्तमान में हमारे प्रोबेशनर डीएसपी प्रदीप कुमार हैं, जो अभी थाना प्रभारी हैं, उनकी एक टीम गठित की गई कि आप लोग भी अपनी जगह पर जहाँ पे सूचना मिली है वहाँ छापामारी कीजिए। इनकी टीम वहाँ पहुँची है तो ये लॉरी में देखिए सामान उतर रहा था। इसमें जो प्रथमा दृष्टया दिखने में लग रहा था कि इस पे जो मूवर्स पैकर्स की पैकिंग सामान होती है, जिसमें सैनिकों का सामान दिखाया जा रहा था, बीएसएफ का, वो सामान लोड है। लेकिन जो ट्रक उतर रहा था उसको देखते हुए उन लोगों में संदिग्ध लगे और वो भागने लगे। तो इन लोगों ने जब खोला तो एक ट्रंक को खोला गया तो उसमें गांजा जैसा सामान इन्हें लगा कि ये संदिग्ध है। अगरबत्ती से ऊपर से ढका हुआ था और जब खोला गया तो उसमें जो पैकिंग था वो गांजा की तरह लग रहा था। इस सूचना को वरीय पदाधिकारी को देते हुए हम लोगों ने मजिस्ट्रेट को बुलाया और मजिस्ट्रेट के आने के पश्चात पूरी वीडियोग्राफी के साथ सारे सामान को उतरवा के जब चेकिंग की गई तो इसमें हमारे पास 15 ट्रंक में गांजा और 2 कैरेट में गांजा प्राप्त हुआ है। और अराउंड उसका जो अमाउंट है, जो केजी है, वो 8 क्विंटल 9 किलो है 200 ग्राम। मार्केट वैल्यू अभी करोड़ों में जा सकता है ये, और बाकी की कार्रवाई की जा रही है। कहाँ से कहाँ ले जा रहा था? ये जो पेपर्स हमें प्राप्त हुए हैं, ये मूवर्स पैकर्स के नाम पर हाउस होल्ड गुड्स दिखाया जा रहा था और ये अगरतला से चला था त्रिपुरा और ये जाने वाला था बरेली यूपी। इसका कोई भी स्टॉपेज बीच में नहीं है, परंतु ये जंदाहा में एंटर करके ये खेप है वो यहाँ पे खपत करने वाले थे। और एक ड्राइवर की अरेस्टिंग हुई है, उसका नाम है शिवपाल इंद्रपाल, जो मेनपुरी यूपी के हैं। बाकी उनकी पूछताछ की जा रही है। इसमें कौन कौन लोग इन्वॉल्व हैं, देखने से जितनी मात्रा है इसमें बहुत बड़े सिंडिकेट के हाथ होने के चांसेस लग रहे हैं।